Okay, I repeat the problem. Pressure is determined as a force per unit area of the surface. The SI unit of pressure, Pascal, is as follows. 1 Pascal is equal to 1 Newton per meter square. If the mass of air at sea level is 1034 grams per centimeter square, calculate the pressure in Pascal. Now, 1 centimeter per centimeter square है ना, मतलब ये area हो गया, उसमें जो air है, उसका वजन कितना है? 1034 grams mass. So, what will be the force? So, this W is nothing but what? A force, ना? Force कितना होगा? बोलो, उसको मैंने kilogram में convert किया. Yes, force is equal to what? M into G. M कितना है? 1.034. What is the value of G? ये kilogram हो गया. What is the value of G? बोलो. 9.8. 9.8 meter per second square. है ना? So pressure is equal to what? Pressure is equal to force upon area. Force कितना है? 1.034 multiplied by 9.8 divided by area कितना है? 1 centimeter square. Your answer. करो अभी ये करो, कितना आता है देखो. सर बोलना सेंटीमीटर स्क्वायर, वी डू नॉट हैव टू कन्वर्ट टू मीटर. हां हां, आई एम सॉरी, दैट सेंटीमीटर स्क्वायर हैज टू बी कन्वर्टेड इनटू मीटर स्क्वायर. So 1 centimeter is equal to 10^-2 meter, na? So 1 centimeter square will be 10^-4 meter square. Yes, definitely. I'm sorry. So here divided by meter lena padega. Kitna hoga wo? 10^-4 meter square. So pressure aa jayega. Correct one. 10^5 हो जाएगा वो, अगर तुम लोग कैलकुलेशन करोगे तो अप्रोक्सीमेटली 10^5 हो जाएगा. Write down this 1.13 problem, those who are not solved. correct. चलो, let us move for the, मैं इसको मिटा रहा हूँ, I'm just rubbing this and I'm moving to the next problem. 1.26 क्या है? If 10 volume of dihydrogen react with 5 volume of dihydrogen gas, how many volumes of H2O water vapors would be produced? ये अपना Gay-Lussac's law है. देखो ना, फिर पहले रिएक्शन लिखते हैं हम लोग. क्या है? H2 गैस प्लस O2 गैस, दैट गिव्स यू व्हाट? H2O गैस. इसको बैलेंस करेंगे हम लोग तो ये हो जाएगा हाफ O2. तो जब ये 1 वॉल्यूम है तो ये कितना है? 0.5 वॉल्यूम है. That time, how much H2O is formed? 1 volume. Correct? So, when this is the ratio, 1:2, 0.5, matlab, what must be the ratio? Tell me. What must be the ratio? 1:2, 1/2:1. Matlab, what is that? 2:2, 1:2. So, if this is 10 volume, this is 5 volume,
देन एज पर दिस रेशियो ये कितना होना चाहिए 10 वॉल्यूम. दिस इज अकॉर्डिंग टू व्हाट गे-लुसैक्स लॉ. याद है ना गे-लुसैक्स लॉ क्या है लॉ. अंडर द सिमिलर कंडीशंस ऑफ टेम्परेचर एंड प्रेशर वॉल्यूम ऑफ गैसियस रिएक्टेंट्स एंड प्रोडक्ट्स आर इन अ सिंपल मल्टीपल रेशियो. अरे ना सिंपल. सो यहाँ पे देखो ना व्हाट इज द रेशियो 2:1:2 है. क्या रेशियो है 2:1:2 है. सो अगर ये 10 वॉल्यूम है और ये 5 वॉल्यूम है देन x2o मस्ट बी व्हाट 10 वॉल्यूम. अभी उसमें बहुत सारे प्रोबेबिलिटीज होते हैं. नाउ दिस इज द सिंपलिस्टिक प्रॉब्लम सिंपलिस्टिक थॉट है. ओके अगर हाइड्रोजन एक्सेस में रहेगा तो क्या ऑक्सीजन एक्सेस में रहेगा तो क्या ये बाकी चीज है जो हम लोग आगे जाके पढ़ने वाले धीरे धीरे पढ़ने वाले ये चीज. ये भी लिख लो 1.26. चलो लेट अस गो फॉर द प्रॉब्लम्स नाउ. हम लोग वापस कुछ प्रॉब्लम्स करेंगे. कितने प्रॉब्लम्स किए थे लास्ट टाइम. जस्ट टेल मी हाउ मेनी प्रॉब्लम्स वी डिड लास्ट टाइम. एनी आइडिया. जस्ट टेल मी वेदर वी सॉल्व दिस प्रॉब्लम और नॉट. हैव वी सॉल्व दिस प्रॉब्लम. ये हो गया था शायद. ये भी हो गया था. अच्छा अभी ये करते हैं. सो आई जस्ट राइट फ्यू प्रॉब्लम्स एंड वी विल सॉल्व दोस प्रॉब्लम्स. ओके वन बाय वन. सो फर्स्ट ऑफ ऑल लेट अस राइट फॉर्मूलास जो हम लोग को यहाँ पे सॉल्व करते समय लगने वाला है प्रॉब्लम. व्हाट इज दैट नंबर ऑफ मोल्स is equal to weight of substance divided by agar substance hai to molar mass huh? gram molar mass of the substance. theek hai then that is equal to number of molecules divided by Avogadro's number. That is equal to volume of gas at STP. This is only for gas. Divided by
22.4 liters. Now, what do you mean by STP? STP का मतलब है standard temperature and pressure. For gases, temperature is 273 Kelvin and pressure is 1 atmosphere. Then V, इसको हम लोग बोलते हैं molar volume, is 22.4 liter. Okay. If I say temperature is 298 Kelvin and pressure is 1 atmosphere, so molar volume is something 24 point something, right? मतलब कुछ ज्यादा difference नहीं उसमें, ठीक है? So हम लोग ये वाला use करेंगे, this one we are going to use, ठीक है? Okay. So problem number आज का फर्स्ट प्रॉब्लम, प्रॉब्लम नंबर वन, कैलकुलेट नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स, कैलकुलेट नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स एंड नंबर ऑफ एटम्स present in 1.2 grams of ozone. ozone का formula होता है O3. so जो लोग कर सकते हैं they start solving. those who can't मैं उनको बता रहा हूँ problem देखो. we are अच्छा छवि your it is your first lecture so please pay attention हाँ. so calculate number of molecules and number of atoms present in 1.2 grams of ozone. So first thing you calculate number of moles. क्योंकि weight दिया है ना. देखो ये इससे पता चलता है कि क्या दिया उसके हिसाब से हम लोग कौन सा formula use करेंगे. And if you observe for a substance number of moles remain same. अगर तुम लोग किससे भी निकालोगे तो. Okay. For a given substance. Okay. given substance, given weight of the substance, given volume of the substance, ठीक है? So पहले हम लोग calculate करते हैं number of moles of ozone. तो formula क्या होगा? weight of ozone divided by molar mass of ozone. weight कितना है? 1.2 और molar mass 16 multiplied by 3 कितना हो जाएगा? 48 है कि नहीं? तो इसका मतलब ये कितना हो जाएगा? 12 into 10 raise to minus 1 divided by 48. ये कितना हो गया? Right? So this is nothing but what? 0.25 हो जाएगा ये multiplied by 10 raise to minus 1. So 2.5 into 10 raise to minus 2 moles हो गया ये. यहाँ पे किसी को कुछ doubt है? अच्छा अभी moles हो गया. अभी क्या निकालना है? Number of molecules. ये देखो number of molecules is equal to what? Number of moles is equal to what? Number of molecules divided by Avogadro's number. है ना? So number of moles के जगह पे मैं लिख रहा हूँ अभी number of molecules of ozone is equal to number of moles of ozone. Multiplied by Avogadro's number 6.022 into 10 raised to 23. कितना होता है ना? तो number of moles तो मुझे पता है 2.5 into 10 raised to minus 2 multiplied by 6.022 into 10 raised to 23. ये क्या देगा? Number of, ठीक है? अच्छा अभी आगे देखो. जब 1 mole of ozone में बोल रहा हूँ, 1 mole of ozone, तो उसमें कितने atoms है, कितने moles of atoms है? 3 moles of atoms है ना, बराबर? समझ रहे हो? तो मैं ऐसे लिख सकता हूँ ना, या मैं ऐसे लिख सकता हूँ ऐसे
एक मॉलिक्यूल में कितने एटम्स है, तीन है, तो इतने मॉलिक्यूल्स में कितने एटम्स रहेंगे, इसको मल्टीप्लाई बाय तीन करेंगे हम लोग। तो यहाँ पे मैं क्या लिख रहा हूँ, नंबर ऑफ ओ एटम्स, ऑक्सीजन एटम्स इज इक्वल टू क्या होगा, एक मॉलिक्यूल में कितने एटम्स है, तीन है ना, एक मॉलिक्यूल में तीन एटम्स है, तो इतने मॉलिक्यूल्स में, दिस इज अ मॉलिक्यूल, कितने एटम्स हो जाएंगे, थ्री मल्टीप्लाइड बाय 2.5 मल्टीप्लाइड बाय 6.022 इनटू 10^21, इसको सॉल्व करो, आंसर आ जाए, करो चलो जल्दी। Calculate the number of atoms present in one drop of water. One drop of water having mass 1.8 grams. I'm not going to tell you anything now. Correct, Vedant. मैं इसमें कुछ नहीं बताऊंगा छवि जी, अभी मैं कुछ नहीं बताऊंगा, अभी आपको सॉल्व करना है। Everybody has written these formulas. ये formulas लिख लो जरा ऊपर वाले फटाफट, एक बार वापस लिखना, लिखे हैं फिर भी वापस लिखना। Ishan, atoms, you have to calculate atoms. Whatever you have calculated, are those atoms? Ah, that's all correct. Correct. Swam, Nilay correct. The final answer will not change, no? Yes, sir. It's the same. 0.66 into. Correct. So everybody understood this, na? So first of all, always remember that first you try to calculate number of moles. Then you go for the volume or for number of atoms. Okay. So let us go for the next problem. Now this is a very simple problem. Third one, calculate number of moles, number of molecules and
एंड नंबर ऑफ एटम्स इन 5.6 लीटर ऑफ O2 एट STP. करो here. So volume of O2 is given to you. PO2 at STP. Kitna diya hai? 5.6 liter. So number of moles is equal to 5.6 divided by 22.4. ये मुझे लगता है 0.25 आएगा आंसर. ठीक है, 0.25 आ गया. अभी हम लोग कैलकुलेट करते हैं नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स. सो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स ऑफ O2 इज इक्वल टू 0.25 मल्टीप्लाइड बाय 6.022 इनटू 10^23. राइट, इसको सॉल्व करो. मुझे लगता है ये कुछ तो 1.5 इंटू 10^23 के आसपास आंसर आएगा. ओके, अभी नंबर ऑफ एटम्स निकालते हैं हम लोग. सो एक मॉलिक्यूल में कितने एटम्स है? 2 है ना. सो नंबर ऑफ एटम्स कितने हो जाएंगे? समझ रहे हो ना ये कैसे कर रहे हैं हम लोग? ये देखो ना, ये फॉर्मूला में हाउ मेनी एटम्स वी हैव? 2 ना. सो इतने मॉलिक्यूल्स में कितने एटम्स रहेंगे? जस्ट मल्टीप्लाइड हियर बाय 2 इनटू 1.5 इनटू 10^23. तो एप्रोक्सीमेटली 3 इनटू 10^23 आ जाएगा. अभी क्या निकालना है? वेट निकालना है. तो जस्ट ना वी नो दैट नंबर ऑफ मोल्स इज इक्वल टू वेट अपॉन मोलर मास. नंबर ऑफ मोल्स कितना है? 0.25. मोलर मास O2 32 है, दैट इज इक्वल टू W. Therefore, ये कितना हो जाएगा? 8. W is equal to what? 8 grams. 8 grams हो जाएगा. 8 grams. Clear? तो कुछ लोगों को गलत आंसर क्यों मिला है मुझे पता नहीं. कैलकुलेशन एरर है या कुछ गड़बड़ किया क्या? वो स्टेप 1, वेरी सिंपल. और ये मैं क्यों ज्यादा करवा रहे हैं हम लोग प्रॉब्लम? बिकॉज दिस इज द बेसिक ऑफ होल केमिस्ट्री. मतलब इट इज आस्क्ड नॉट ओनली इन दिस चैप्टर बट इन ऑलमोस्ट ऑल चैप्टर ऑफ केमिस्ट्री. ठीक है, तो ये जरूरी है. अभी सबको पता चल गया है कि मोल्स इज नॉट अ शॉर्ट फॉर्म ऑफ मॉलिक्यूल. मोल इज अ क्वांटिटी. अ मोल स्टैंड फॉर 6.022 इंटू 10^23 पार्टिकल्स. हाँ, ये लास्ट टाइम मैंने बताया था. ठीक है, चलो अभी हम लोग और मतलब प्रॉब्लम्स ही करेंगे आज. हम बहुत सारे प्रॉब्लम, जब तक आई हैव नॉट कॉन्फिडेंट ऑन यू कि हाँ अभी ये लोग कर सकते हैं, तब तक मैं प्रॉब्लम सॉल्व करूंगा. ठीक है, ओके. तो क्वेश्चन ये है, अरेंज द फॉलोइंग. क्वेश्चन ये है, अरेंज द फॉलोइंग इन increasing order of their mass or weight. ठीक है, so first है 3.2 grams of sulfur dioxide. सेकेंड है
0.01 मोल्स ऑफ H2O, थर्ड है वन पॉइंट वन टू लीटर्स ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड, देन फोर्थ है 6.022 इंटू 10^21 मॉलिक्यूल्स ऑफ O3. सो सबसे कम मास पहले, सबसे ज्यादा मास बाद में, लास्ट में. सो इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिखना है, ठीक है? समझ में आया क्वेश्चन ये? चलो लिखो, सॉल्व करो. सब मसाला है इसमें, फुल मसाला है इस प्रॉब्लम में. जिन लोगों ने नहीं किया, नहीं समझा, जो लोग नए लोग हैं, भी हम लोगों ने यही देखा था लास्ट लेक्चर में, ओके? वी आर एक्चुअली यूजिंग दोस फॉर्मूलाज, वी आर रिवाइजिंग एंड वी आर अप्लाइंग दोस फॉर्मूला हियर, ओके? सो व्हाट इज द क्वेश्चन? क्वेश्चन इज, arrange the following in an increasing order of their mass. So the pehla to mass diya hai na, kya diya pehle ka mass? The first case mein mass hi diya hai. Kya hai? Mass of sulfur dioxide, how much it is? 3.2 grams, okay? Then the second case, they have given you number of moles of H2O, how much it is? 10^-0.01 मतलब 10^-2 मोल्स. अभी नंबर ऑफ मोल्स का मतलब मैंने क्या बताया था फॉर्मूला? वेट ऑफ H2O डिवाइडेड बाय मोलार मास ऑफ H2O एंड दैट इज इक्वल टू 10^-2. अभी H2O का मोलार मास कितना है? 2+16 मतलब 18 हो जाएगा. देयरफॉर वेट ऑफ H2O हो जाएगा 18 मल्टीप्लाइड बाय 10^-2, दैट इज 0.18 ग्राम्स. समझ में आया? यस सर. वेदिका, मैथमेटिक्स वाले मारतील तुला, बघ काय केलंस तू. ओके, ये हो गया आपला सेकंड वन. नाउ थर्ड देखो. थर्ड क्या है? 1.12 लीटर्स ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड. तो अगेन नंबर ऑफ मोल्स ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड निकालते हैं हम लोग. वॉल्यूम दिया है V0 अपॉन 22.4 लीटर. अच्छा, यहाँ पे ना मैंने बताना भूल गया, इट शुड बी एट STP, ये होना चाहिए कंडीशन ऑलवेज. सो 1.12 डिवाइडेड बाय 22.4, सो दिस इज हाउ मच. ये कितना हो जाएगा बोलो? ये हो जाएगा 11.2 इंटू 10^-1 डिवाइडेड बाय 22.4. तो ये हो जाएगा 1/2 मतलब 0.5. सो 5 इंटू 10^-2, ये मोल्स हो गए, है ना? तो इसका वेट ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड क्या होगा? क्या होगा वेट ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड? क्या होगा बोलो? 2.2 ग्राम्स. हाँ, 5 इंटू 10^-2 मल्टीप्लाइड बाय 44. सो 2.2 ग्राम्स इतना हो जाएगा, करेक्ट? अभी हम लोग थर्ड देखते हैं. थर्ड क्या है? 6.023 इंटू 10^. सो पहले नंबर ऑफ मोल्स ऑफ O3 निकालते हैं. क्या होगा? 6.022 इंटू 10^21 डिवाइडेड बाय एवोगाड्रोस नंबर 6.022 इंटू 10^23. तो ये कितना होगा? 0.01. सो वेट ऑफ ओजोन क्या होगा? नंबर ऑफ मोल 0.01 मल्टीप्लाइड बाय मोलार मास. मोलार मास ऑफ ओजोन कितना है? 48. तो ये कितना हो जाएगा? 0.48 ग्राम्स. तो सबसे ज्यादा वेट किसने है? किसका है? सल्फर डाइऑक्साइड का. और सबसे कम वेट किसका है? H2O का. तो क्या हो जाएगा? वेट ऑफ H2O सबसे कम हो गया, उसके बाद वेट ऑफ O3 हो जाएगा.
उसके बाद वेट ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड हो जाएगा, और हाईएस्ट में वेट किसका होगा, सल्फर डाइऑक्साइड का. अंडरस्टूड? सो योर आंसर मस्ट बी, आंसर ऐसे होना चाहिए, H2O का नंबर क्या है, 2, देन 4, देन 3 एंड 1. ये आंसर होना चाहिए. यस, किसी को डाउट है तो पूछो बिना, डोंट हेजिटेट टू आस्क क्वेश्चन प्लीज, इफ यू आर नॉट गेटिंग आस्क. ओके न्यू स्टूडेंट, प्लीज डोंट हेजिटेट, ओपन अप. तुम लोग अपने घर में ही बैठे हो तो कि फिर क्या डरने का, ना बरा ना. अगर क्लासरूम में बैठे थोड़ा डर लगता है, लोग क्या कहेंगे, लोग हंसेंगे वगैरह वगैरह. अभी घर वाले ही है, वो घर वाले क्या हंसेंगे तुम लोगों को, है ना. सो आस्क क्वेश्चंस, ठीक है. चवि समझ में आया? यस सर. हाँ मृणाली परब? यस सर. अभी हैव अ टू मृणाली. हाँ दूसरी मृणाली समझ लेना. यस सर. गुड, एक बार मैं रिपीट कर रहा हूं. हाउ मेनी मॉलिक्यूल्स आर रिमेन इन अ कंटेनर इफ 3.6 ग्राम्स ऑफ वाटर वेपर्स एस्केप इन एटमॉस्फेयर फ्रॉम 10 मोल्स ऑफ वाटर, फ्रॉम 10 मोल्स ऑफ वाटर. चलो करो, सॉल्व करो. ओके सो प्रॉब्लम क्या है, कैलकुलेट द नंबर ऑफ आयंस, नंबर ऑफ ऑक्सीजन एटम्स, टोटल चार्ज एंड टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इन 3 grams ऑफ कार्बोनेट आयंस, CO3-2-. तो ये एक डेटा दिया गया है, मैग्नीट्यूड ऑफ अ यूनिट चार्ज इज इक्वल टू 1.6 इनटू 10^-19 कूलम. अभी देखो, नंबर ऑफ मोल्स ऑफ कार्बोनेट आयन इज इक्वल टू वेट ऑफ कार्बोनेट आयन डिवाइडेड बाय इट्स मास, है ना, ग्राम मोलार मास. तो ग्राम मोलार मास कितना, ये कितना है 3, डिवाइडेड बाय उसका मोलार मास कितना होगा, कार्बन का, देखो कार्बन का एटॉमिक मास क्या बोला मैंने, 12, प्लस 3 एटॉमिक मास ऑफ ऑक्सीजन कितना है 16, तो ये कितना हो जाएगा 60 हो जाएगा. करो ऐड, रणमयी गॉट इट. सो 3 डिवाइडेड बाय 60 करेंगे हम लोग, मतलब ये क्या हो जाएगा 1/20 हो गया, मोल्स हो गया ना. इसको ऐसे ही रखो ना, क्यों सॉल्व कर रहे हैं हम लोग. अभी हम लोग क्या करना है, नंबर ऑफ आयंस निकालने हैं. सो नंबर ऑफ CO3-2- आयंस इज इक्वल टू व्हाट, नंबर ऑफ मोल्स ऑफ CO3-2- मल्टीप्लाइड बाय एवोगाड्रोस नंबर 6.022 इनटू 10^-23. मेरी तरफ से मैं कुछ नहीं कर रहा हूं, ये ऑलरेडी मैं दिया है वही उसको मैं सॉल्व कर रहा हूं. ये हो जाएगा 1/20 मल्टीप्लाइड बाय 6.022 इनटू 10^-23. तो ये कितना हो जाएगा 3.011 इनटू 10^-22. ये हो गया नंबर ऑफ आयंस, बराबर है. अच्छा अभी एक आयन में कितने ऑक्सीजन है, 3 ऑक्सीजन है ना, देखो ना दिस इज वन आयन, वन आयन में कितने ऑक्सीजन है, 3 है. देयरफॉर नंबर ऑफ ओ एटम्स इन CO3-2- is equal to how much? So, एक आयन में 3 ऑक्सीजन है, वन आयन contains 3 ऑक्सीजन, राइट. तो कितने आयन्स मेरे पास अभी अवेलेबल है, इतने है ना, तो इसका मतलब इसको मुझे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा 3 से. सो 3 इंटू 3.011 इंटू 10^-22, तो ये कितना हो जाएगा 9.033 इंटू 10^-22 नंबर ऑफ ऑक्सीजन एटम्स. क्लियर हो गया ये पार्ट, एवरीबॉडी गॉट दिस पॉइंट. चलो अभी मैं, अच्छा किसी को यहाँ पे ये स्टेप में किसी को ऑब्जेक्शन है, डाउट है तो पूछो.
हाँ सोहम, हैव यू गॉट द मिस्टेक? यस सर. ओके नाउ लेट अस गो फॉर द नेक्स्ट वन. अभी देखो मैं क्या लिख रहा हूँ. चार्ज चार्ज ऑन वन CO3 इज व्हाट? माइनस टू. बराबर ना, वन CO3 आयन, CO3 आयन इज इक्वल टू माइनस टू. बराबर, तो इसका मतलब चार्ज मतलब ये यूनिट हो गया, टू माइनस टू यूनिट्स में बोलता हूं. देयरफॉर चार्ज ऑन द वैल्यू मैग्नीट्यूड ऑफ द चार्ज, मैग्नीट्यूड ऑफ चार्ज ऑन CO3 आयन कितना हो जाएगा? एक एक यूनिट चार्ज का वैल्यू क्या है? 1.6 into 10 raised to minus 19 coulombs. तो दो के लिए कितना होगा? 2 multiplied by 1.6 into 10 raised to 19. मतलब कितना हो जाएगा? 3.2 into 10 raised to 19 coulombs हो जाएगा. तो ऐसे यहाँ पे कितने आयन्स हैं? इतने आयन्स है ना, तो इसके ऊपर चार्ज कितना रहेगा? इनटू 1.6 इनटू 10 रेस टू माइनस 19. करेक्ट, प्लस 9 मतलब एक CO3 एक CO3 टू माइनस आयन कैरी चार्ज हाउ मच? 3.2 इनटू 10 रेस टू 9 10 रेस टू 19 कूलम्स, 10 रेस टू माइनस 19 कूलम्स, सॉरी माइनस 19. सो कितने हैं CO3 टू माइनस? 3.011 इनटू 10 रेस टू 22 आयन्स है. सो 3.011 इनटू 10 रेस टू 22 CO3 टू माइनस आयन्स कैरीज क्रॉस मल्टीप्लिकेशन क्या होगा? 3.2 इनटू 10 रेस टू माइनस 19 मल्टीप्लाइड बाय 3.011 into 10 raised to 22 coulombs. तो ये कैलकुलेट करो, सही है? अच्छा अभी लास्ट पार्ट क्या पूछा उन्होंने? टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स. देखो ध्यान से देखना, 1 CO3 2 minus ion contains how many electrons? कैसे कैलकुलेट करेंगे? नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इन कार्बन प्लस 3 into number of electrons in oxygen plus minus 2 charge भी है ना, पर ना तो वो भी दो electrons हो गए. minus 2 मतलब वो minus 2 क्यों आया? Because I added 2 extra electron, that is minus 2. तो एक में एक CO3 में कितने हैं? तो carbon में electron कैसे calculate करेंगे? तो carbon का जो atomic number है, एटॉमिक नंबर रिप्रेजेंट्स व्हाट? नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, है ना? तो कार्बन का एटॉमिक नंबर कितना होता है? 6 प्लस ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर कितना होता है? 8. सो 3 इनटू 8 प्लस प्लस 2 इलेक्ट्रॉन्स, हां ये 2 होना चाहिए. दिस इज 2 प्लस 2 क्यों आया? दिस इज फ्रॉम -2 चार्ज. तो ये हो जाएगा 6 प्लस 3 इंटू 8 प्लस 2, टोटल कितना हो गया? कितना हो गया ये? 32 बराबर 32 इलेक्ट्रॉन्स हो गए. किसमें? 1 कार्बोनेट आयन में. तो टोटल कार्बोनेट आयन कितने हैं मेरे पास? देयरफॉर 3.011 इंटू 10 रेस टू 22 CO3 2 minus ion contains how much? Cross multiplication 32 multiplied by 3.011 into 10 raised to 22 electrons. ये पता है ना, मैंने last time तुम लोगों को बताया था इसमें बहुत सारे problems तो गोली वाले problems थे. अगर एक बच्चे को चार गोली तो 10 बच्चों को कितना गोली? एक कार्बोनेट में 32 इलेक्ट्रॉन हो तो 3.011 into 10 raised to 22 में कितने इलेक्ट्रॉन?
बस यही है. अंडरस्टूड? यस. राइट डाउन दोज हु आर नॉट फॉलोड.